अमरनाथ लिंग है, ज्योतिर्लिंग। अच्छा, और कावड़ में क्या क्या है? कावड़ में हमारे में कबूतर है, कितने कबूतर 6 है? कबूतर। क्यों कबूतर क्यों लेके आए हो? कबूतर बोले 100 है, रख लिए हमने। हर साल लेके आते हर साल लेके आते हैं। हर साल लेके आते हैं, हर साल कावड़ में चलते हैं। पिछले साल भी बोले अमरनाथ में। अमरनाथ की गुफा आई थी पिछली साल हमारे। अमरनाथ